हेलो दोस्तों, ये मैंने 2 चम्मच हल्दी ली है और इसको मैंने लोहे के तवे पे ब्राउन करके सेकना है, ब्राउन होने तक। और लोहे के तवे पे ही सेकना, नॉन स्टिक तवे पे नहीं। इसको अच्छे से ब्राउन कीजिए और इसका कलर चेंज होने तक हमें इसको तवे पे भूनना है। इसको आप ठंडा करिए, ठंडा नहीं गुनगुना ही करिए और रात में खाना है, दिन में नहीं, रात में सोते समय। और इसको आप नॉर्मल पानी से लीजिए। में आपकी सर्दी वाली खांसी है तो गर्म पानी से ले सकते हो, और कफ वाली और वैसी है सूखी तो ठंडे पानी से। और इसको खाइए, रात में खा के सो जाइए।